कविता का शीर्षक आखिर इस जिंदगी में हमने क्या देखा है माँ। इस जिंदगी पर घमंड करने वाले इंसान को इसी जिंदगी के बगैर तड़प तड़प कर मरते हुए देखा है माँ। ये पेड़ के पत्तियों को इसी पेड़ से झड़कर बिखरते हुए देखा है माँ। एक राही को देखकर मुझे ऐसा लगा कि मैं उसे तेज नहीं चल पाऊंगा, पर उस राही को खुद से पिछड़ते हुए देखा है माँ। आखिर इस जिंदगी में हमने क्या देखा है माँ। सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम से नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। क्या आपकी मायूस चेहरे को मुस्कुराते हुए, आपकी मायूस चेहरे को मुस्कुराते हुए, मुस्कुराते हुए चेहरे को हंसते हुए, और हंसते हुए चेहरे का रंग रूप फिर से बदलते हुए देखा है माँ। कि एक लड़का को एक लड़की का पीछा करते हुए देखा है माँ, और उसी लड़की को उस लड़का का पीछा करते हुए देखा है माँ। दोनों में प्यार मोहब्बत नहीं थी, फिर भी प्यार पाने के लालच में दो पल जूटा नाटक करते हुए देखा है माँ। वादा तो करते हुए देखा है, पर उस वादा से मुकरते हुए देखा है माँ। आखिर जिंदगी में हमने क्या देखा है माँ। सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम से नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। कुछ पराये जो अपने सगा सा लगते थे, कुछ पराये जो अपने सगा से लगते थे, उन परायों को अपने स्वार्थ के लिए बदलते हुए देखा है माँ। कल तक जो लोग मुझे यूपीएससी के एस्पायरेंट कहते थे, आज वक्त आने पर बदनसीब शायर कहते हुए देखा हूँ माँ। आखिर जिंदगी में हमने क्या देखा है माँ। सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम से इनको कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। सुनिएगा कि आपसे मुझे डर सा लगने लगा है जी, आपसे मुझे डर सा लगने लगा है, आपका पिघला हुआ दिल पत्थर सा लगने लगा है। क्या जी आपसे मुझे डर सा लगने लगा है, आपका पिघला हुआ दिल पत्थर सा लगने लगा है। हम तो आपके एक तरफा प्यार में टूटे हुए गुमनाम आशिक है जनाब, क्योंकि अब मोहब्बत में जो देने वाले एक घर थे, वो घर भी अब बेघर सा लगने लगा है। सुनिएगा कि मोहब्बत हो या ना हो जी, मोहब्बत हो या ना हो, दो प्यार भरी बात तो हो जाती है। हजी मोहब्बत हो या ना हो, दो प्यार भरी बात तो हो जाती है, चाहत हो या ना हो, उनसे हसीन मुलाकात तो हो जाती है। सुनिएगा एक साइड लास्ट, कि आखिर आप जाना ही चाहती हो ना जी, आखिर आप जाना ही चाहती हो ना, चली जा चली जा चली जा, अपनी तो पूरी जवानी अभी बाकी है, पर नई मोहब्बत की सिलसिला देकर जाती तो ज्यादा अच्छा था, क्योंकि उस मोहब्बत की कहानी अभी बाकी है। बहुत बहुत शुक्रिया।